Now students, today we are going to start our next topic of the same chapter, that what makes us breathe. Like whenever we respire, we inhale the oxygen and exhale the carbon dioxide. Means what happened during that time that make us respire. And at that time there are the intercostal muscles which help us to inhale and exhale the air. Okay, there are intercostal muscles in our chest cavity is also called thoracic cavity. As I told you earlier, we are having the three divisions of our body. First one, from here to here, is the head, and from neck is just act like as a connector between the this thoracic region. It is a head from here to here, and then from shoulder to waist it is the thoracic. ठीक है, but we call to it thorax. Okay, the space between here in the thorax, that will be called as the thoracic cavity. Space, what do you understand? The space means any empty space. कोई भी खाली area होता है, उसको हम क्या बोलते हैं? Space, या फिर हम उसको cavity बोलते हैं. Okay, so यहाँ पे हमारे जो भी खाली जगह है इस region में, मतलब organs को छोड़ के, ठीक है, तो वो हो जाएगी हमारी thoracic cavity. Clear, chest cavity and thoracic cavity is the same thing. From shoulder to waist, and the region of the upper body from below downward of that waist region, it is called the abdominal region. Okay, यहाँ पे हमारा reproductive system आता है, excretory system आता है, so that is a part of the abdominal area of our body. Okay, so in this way we are having the three division: head, thorax, and abdomen. Okay, and here we are concerned with our thoracic cavity, that is the second part of our body. Okay, clear till here? And now, when we inhale the air, then what happens to our body? And during the inhalation, I would like to tell you that these intercostal muscles, which are present in our this much region, intercostal area, which is located in the thoracic cavity, and intercostal muscles, they generally contract. Okay. What will happen to them? They will contract. Here will the contraction of the intercostal muscle will take place. And what happens to the ribs and diaphragm? And ribs are their ribs will be pushed upward and outward during the contraction. ठीक है? When the intercostal muscles will contract in the thoracic cavity, it will causes the ribs to push upward and outward. तो जब हम inhale करते हैं हवा को, जो ऑक्सीजन हम इनहेल करते हैं अपने बॉडी में, तो इन दैट केस क्या होता है? वी नीड टू पुश अवर रिब्स अपवर्ड. ओके, यू जस्ट कैन डू, यू कैन फील लाइक दिस. ओके, ट्राई टू इनहेल द एयर एंड जस्ट फील द सेम मूवमेंट, योर रिब्स विल पुश्ड अपवर्ड. डू लाइक दिस. See, by this portion automatically comes out when we inhale the air, because that air which we have inhaled means oxygen, that gets filled over here in the thoracic cavity. Okay, it is just because of that. Ribs are pushed upward and outward. So ribs हमारे एकदम से ऐसे बाहर आ जाते हैं. Okay, and what happens to the diaphragm? Now most of you would be known to this, the diaphragm, and जिनको नहीं पता हम बता देते हैं. तो diaphragm एक ऐसी layer होती है जो हमारे second region को third region से differentiate करती है, so that के दोनों के content या organs और parts mix ना हो जाए. ठीक है, there is a wall between the thoracic cavity and abdominal cavity, जो हमारा नीचे वाला abdominal region है, plus ये यहाँ से लेके waist तक. तो उनको divide करने के लिए यहाँ पे एक skin की layer लगी हुई है, उसको हम कहते हैं डायफ्रेम. ओके, तो डायफ्रेम जैसे ही हम इनहेल करते हैं ना, तो डायफ्रेम क्या होता है? इट हैज टू कॉन्ट्रैक्ट. डायफ्रेम हमारा, जैसे मैंने ये एयर अंदर लिया है ड्यूरिंग दिस टाइम, ठीक है, तो मेरा डायफ्रेम ऐसे ऊपर हो जाएगा. इट विल मूव अपवर्ड. ओके, इट विल, सॉरी, डायफ्रेम विल मूव डाउनवर्ड एंड इट हैज टू कॉन्ट्रैक्ट. तो हमारा डायफ्रेम जो है, डायफ्राम नीचे चला जाता है. ठीक है, क्योंकि वो प्रेशराइज हो जाता है, ऊपर से एयर फिल हो जाती है ना, तो हमारी थोरेसिस कैविटी इसको पुश डाउनवर्ड कर देती है. क्लियर, कनेक्ट कर पा रहे हो ना दोनों चीजों को? जब हम हमारे बॉडी के अंदर एयर फिल होगी यहाँ पे थोरेसिस कैविटी में, तो हमारा जो सेंटर वाली जो प्लेट लगी है जिसको हम डायफ्राम बोल रहे हैं, इट विल पुश्ड डाउनवर्ड. ओके, बिकॉज ऑफ दैट प्रेशर विच दिस एयर इज अप्लाइंग ऑन दैट प्लेट. ओके,
Now next, during the exhalation, exhalation obviously exactly opposite thing will happen during the exhalation because these both are contrary to each other na, inhalation and exhalation. So exhalation में क्या होगा, inhalation में हम inhalation के during हमने पढ़ा था कि chest cavity जो हमारी chest है वो फूल के ऐसे बाहर आ जाती है, outward हो जाती है. तो exhale करते हैं, जो वही air जो हमारे यहाँ thoracic cavity में भरी हुई थी अब बाहर आ रही है body से, तो obviously वो inward होगी, तो chest अंदर जाएगी, अभी बाहर नहीं जाएगी, ठीक है, outward नहीं जाएगी, it has to go inside, ठीक है, ऐसे अंदर की तरफ आ. तो इसीलिए इट इज रिटन हियर, जो हमारे इंटरकोस्टल मसल्स है ना तो वो रिलैक्स हो जाएंगे. तो हमारे जो मसल्स होते हैं ना थोरेसिस कैविटी में, जिनको हम इंटरकोस्टल मसल्स बोलते हैं, दे अंडरगोस द रिलैक्सेशन, ठीक है. एंड रिब्स जो होंगे, रिब्स विल मूव डाउनवर्ड. अभी आपने एक्सहेल करना है, ठीक है, ये देखो, फर्स्टली आई विल डू इनहेल, नाउ आई एम गोइंग टू डू एक्सहेलेशन, ठीक है. तो ड्यूरिंग एक्सहेलेशन क्या होता है, हमारा जो रिब्स है वो डाउनवर्ड चली जाती है, ठीक है, और इनवर्ड चली जाती है. क्लियर. एंड नेक्स्ट डायाफ्रेम, इट विल रिलैक्स एंड मूव्स अपवर्ड, ठीक है. तो हमारा जो डायाफ्रेम है वो पूरा रिलैक्स होके ऊपर की तरफ मूव करेगा, ठीक है, ठीक है. इस सिचुएशन में जो मेरा नेक्स्ट वाला मूवमेंट था, ये था इनहेलेशन एक्सहेलेशन. तो एक्सहेलेशन में डायाफ्रेम कहाँ जाएगा, इट हैज टू मूव इन अ अपवर्ड डायरेक्शन, ठीक है. तो ये थोड़ा ऊपर चला जाएगा क्योंकि इसको ऊपर स्पेस मिल जानी है उस लेयर को ऐसे एडजस्ट होने में. जैसे यहाँ पे तो रिब्स होती है हमारी, ठीक है, रिब्स के लाइक जो हमारी रिब्स की मूवमेंट से क्या होगा, रिब्स थोड़ी डाउनवर्ड जाएगी. रिब्स की जो जैसे जनरली वेव्स ऐसे होती है ना रिब्स की, तो अभी कैसे होंगी, वो ऐसे हो जाएंगी, ठीक है. तो रिब्स ऐसे मुड़ेंगी, क्लियर. और यहाँ पे क्या होगा, रिब्स पुश्ड अपवर्ड. अभी रिब्स ऐसे थी, ठीक है, जब हम इनहेल करते हैं, एंड ड्यूरिंग एक्सहेलेशन रिब्स की डायरेक्शन ऐसी हो जाती है नीचे कर्व, ठीक है, डाउनवर्ड कर्व हो जाती है ड्यूरिंग एक्सहेलेशन. जब हम एक्सहेल करते हैं तो डाउनवर्ड कर्व आएगी रिब्स की, ठीक है, लाइक दिस आई एम शोइंग यू. जब हम इनहेल करेंगे तो रिब्स क्या होगी, अपवर्ड होगी और डाउनवर्ड होगी, ठीक है. रिब्स की जो डायरेक्शन होगी वो कौन सी होगी, पुश्ड अपवर्ड, ठीक है. रिब्स ऑटोमेटिकली अपवर्ड पुश करेंगे बट आउटवर्ड, ठीक है. रिब्स ऐसे होंगे, अपवर्ड का मीनिंग है ऐसे, क्लियर. एंड हियर ड्यूरिंग एक्सहेलेशन क्या होगा, जो हमारी रिब्स है वो डाउनवर्ड जाएगी. ये ध्यान, यहाँ पे अपवर्ड है और यहाँ पे डाउनवर्ड है, क्लियर. ड्यूरिंग एक्सहेलेशन दे विल मूव लाइक हमारी जो चेस्ट है वो ऑटोमेटिकली बाहर आ जाएगी, आउटवर्ड आ जाएगी, ठीक है. इट इज रिटन नंबर. एंड नेक्स्ट वन, जब रिब्स का डाउनवर्ड मूवमेंट होगा तो हमारी चेस्ट क्या हो रही है, रिब्स हमारी इनवर्ड जाएगी, ठीक है. तो रिब्स हमारी इस स्टेट में ऐसे इनवर्ड जाओ, तो यहाँ पे आउटवर्ड जाओ, क्लियर. ओके, यहाँ पे अपवर्ड भी है, ऊपर की डायरेक्शन की तरफ भी है, और क्या है, आउटवर्ड, ठीक है, ये जैसे पीछे की तरफ जा रही है और यहाँ पे अंदर की तरफ जा रही है, दैट्स व्हाई इनवर्ड है, ठीक है. ऐसे ऐसे कनेक्ट होगी ना, इनवर्ड, और ये है आउटवर्ड. ओके, नाउ जब रिब्स हमारी अपवर्ड पुश होगी एंड आउटवर्ड होगी, डायाफ्रेम कॉन्ट्रैक्ट करेगा एंड मूव डाउनवर्ड जाएगा, एंड इन दैट केस व्हाट विल हैपन इन द चेस्ट कैविटी, देयर विल बी द इंक्रीज इन द स्पेस इन द चेस्ट कैविटी. तो हमारे चेस्ट कैविटी में जो स्पेस है वो क्या हो जाएंगे, बढ़ जाएंगे, क्लियर. सो दैट मोर एंड मोर एयर क्या है, ऑक्यूपाइड ओवर देयर, ठीक है. ओके जी, जितना ज्यादा वो आउटवर्ड एरिया, लाइक जितना ज्यादा वो हमारी चेस्ट ऐसे एक्सपेंड करेगी, चेस्ट सॉरी डायाफ्राम कॉन्ट्रैक्ट करेगा, हमारी चेस्ट क्या होगी, आउटवर्ड आएगी, तो उसकी वजह से क्या होगा, चेस्ट हमारी ऐसे बाहर आएगी. इट मीन्स वो बाहर आने का मतलब क्या है, कि वो ज्यादा से ज्यादा एयर को अकोमोडेट कर पाएगी हमारी ये चेस्ट कैविटी, ठीक है. इंक्रीज स्पेस इन द चेस्ट कैविटी, जिसकी वजह से जो ज्यादा से ज्यादा एयर है वो अकोमोडेट कर पाएगी. मोर एयर विल रश इन टू दी लंग्स, ठीक है. तो हमारी लंग्स में ज्यादा एयर अब रश्ड हो जाएगी, क्लियर. नेक्स्ट वन, ड्यूरिंग द एक्सहेलेशन हमारे इंटरकोस्टल मसल्स रिलैक्स करते हैं
और जो हमारी रिब्स है वो डाउनवर्ड जाती है, डाउनवर्ड जाएंगी ठीक है एंड इनवर्ड जाएंगी, क्लियर ध्यान रखना। एंड इन दैट केस तो हमारी जो ऑब्वियसली एग्जैक्टली आपको जो सिचुएशन विल बी हियर ठीक है, यहाँ पे क्या है इंक्रीज इन द चेस्ट कैविटी और व्हाट विल हैपन हियर डिक्रीज स्पेस इन द चेस्ट कैविटी, यहाँ पे जब हम एक्सहेल करेंगे ना क्योंकि बाहर तो हवा बाहर निकल गई है तो चेस्ट पीछे की तरफ से आ चुकी है तो स्पेस ऑब्वियसली ऑटोमेटिकली कम हो जाएगी ठीक है, तो स्पेस कम हो जाती है क्योंकि नाउ इट हैज नो नीड टू अकोमोडेट द एयर ठीक है, इट हैज एक्सपेल्ड इट्स एयर आउट ड्यूरिंग द एक्सहेलेशन, so that's why there will become less space in the thoracic cavity. And next तो हमारी जो lungs है वो जो भी air filled हुई हुई थी वो अभी empty हो जाएगी, खाली हो जाएगी, air निकल जाएगी ठीक है, जितनी भी during the inhalation हमने inhale करी थी ठीक है, clear? It was all about it. Hope you understand it well. Now there are two more activities in your same chapter after this topic. It is about out of the, which one is about the exhalation, ठीक है? And during the exhalation, it is just to determine that what happens in the when we inhale, exhale the air. Now we will try to blow the. First of all, we need to take a plastic bottle, ठीक है? And we will try to fit a straw over here in its lid. It is a lid. Lid में हमने एक hole करा है, उसके अंदर हमने क्या insert कर दिया है? We have inserted a straw, ठीक है? And this straw is having a bend, ठीक है? तो bend की तरफ and that यहाँ से हम क्या करेंगे? Air को blow करेंगे, ठीक है? We need to blow the air from here so that and in that bottle, plastic bottle, we have contained the lined water. यहाँ पे बॉटल के अंदर हमने क्या करा हुआ है? लाइन बॉटल है एंड जैसे कि हमने एयर इधर एक्सहेल करी है तो उसकी वजह से यहाँ पे क्या होगा? दिस लाइन वॉटर विल टर्न मिल्की ठीक है, इट विल दिस एक्सहेल एयर जो हमने अंदर भेजी है ना एक्सहेल करके जैसे हमने इनहेल करी थी फर्स्ट ऑफ ऑल, नाउ अभी मैं एक्सहेल करूंगी तो वो एक्सहेल वाली एयर हमने उसके अंदर डालनी है स्ट्रॉ के अंदर ठीक है, इनहेल वाली नहीं एक्सहेल वाली ओके, तो एक्सहेल वाली अंदर जाएंगे इसकी वजह से जो लाइन वाटर है ना दैट विल टर्न मिल्की, उसका कलर मिल्की हो जाएगा ठीक है, मिल्की मीन्स उसमें से एक व्हाइटिश सी आ जाएगी, लेयर आ जाएंगे, क्लियर? बबल्स बन जाएंगे व्हाइट व्हाइट से जैसे हमारे पानी और मिल्क एक साथ मिक्स करा होता है ठीक है, वैसे लुक हो जाएगी इसकी लाइन वाटर की, जल्दी ये ट्रांसपेरेंट होता है बट नाउ इट विल टर्न व्हाइटिश ठीक है, तो उसकी वजह से क्या होगा ये मिल्की हो जाता है, इट मीन्स क्लियर दैट वी एक्सहेल द कार्बन डाइऑक्साइड व्हेन वी एक्सहेल ड्यूरिंग अवर एक्सहेलेशन, जब हमने एक्सहेल किया इससे क्लियर हो गया कि जब हमारी मुंह से हवा बाहर निकलती है तो वो कौन सी हवा होती है? कार्बन डाइऑक्साइड होती है ठीक है, इट इज द कार्बन डाइऑक्साइड व्हेन वी डू द एक्सहेलेशन क्लियर, एंड ड्यूरिंग द इनहेलेशन वी नीड टू हैव द ऑक्सीजन क्लियर, and because every it is concluded that from as lime water turns milky and when this lime water react with the carbon dioxide it means it has to turn to the milkyous look, तो इसकी जो look होती है वो lime water की milky हो जाती है, जिससे clear हो गया कि हमने जो exhale करी थी air उसमें क्या थी? Carbon dioxide ठीक है, it was all about it कि कौन सी gas थी जो हम मुंह से बाहर निकालते हैं ओके, नेक्स्ट एक और एक्टिविटी दी हुई आपके सेम चैप्टर आफ्टर दिस टॉपिक एंड दैट इज दी व्हेन वी इनहेल व्हेन वी पुट दैट एक्सहेल्ड एयर ऑन अ मिरर, तो उससे क्या होता है मिरर के ऊपर कुछ पेपर्स लग जाते हैं ठीक है, आप ऐसे करके मिरर को रख के देखना ऐसे जोड़ो, जैसे ही आप एयर छोड़ोगे ठीक है तो वहां पे एक व्हाइटिश से धुंधला सा लेयर आ जाएगा क्लियर, एंड वहां पे क्या होगा देयर विल बी अ क्लाउडी मिरर दैट मिरर बिकम क्लाउडी फ्रॉम दैट रीजन ऑन विच यू हैव पुट दैट एक्सहेल्ड एयर क्लियर, एंड दैट क्लाउडी मिरर इज ड्यू टू दी वाटर वेपर, एंड वाटर वेपर वो किसके थे? ऑब्वियसली कार्बन डाइऑक्साइड के थे जो हमने अभी रिलीज की है ठीक है, एंड कंडेंस्ड वाटर वेपर ऑब्वियसली दोज वाटर वेपर विच वर ऑफ द कार्बन डाइऑक्साइड दे विल कंडेंस ओवर हियर ऑन द सरफेस ऑफ दैट मिरर ओके, इट मीन्स दे आर हैविंग द टेंडेंसी टू कंडेंस आल्सो ओके ऑन द सरफेस ऑफ द एनी प्लेन मिरर, इट वॉज ऑल अबाउट इट, होप यू अंडरस्टैंड, एंड विद दिस वी हैव कंप्लीटेड द ऑलमोस्ट हाफ ऑफ दिस चैप्टर एंड नेक्स्टली वी विल कंसर्न विद अनदर टॉपिक ओके, एंड दैट वी विल डू इन नेक्स्ट वीडियो, थैंक यू।
Now students, we are in continuation with the same chapter containing different topic, that is respiration in other animals. Okay. Now first of all, we are going to talk about the amoeba and paramecium. As we know, these are the lower animals and aquatic animals. They are found present inside the water, and so the gases exchange occurs in these animals through their cell membrane. Okay, and this all happens. They are able to do the exchange of the gases through their skin, through their external skin. When they float in the water, their skin comes in direct contact with the air, that water in which the oxygen is obviously dissolved over there, because it is oxygen rich molecule water. Okay, and that's why that oxygen goes to the, by the process of diffusion, it get entered into the tissues of those animals. Okay, so the exchange of the gases in these animals and respiration occurs through the diffusion process. Okay. Now in insects like cockroach and grasshopper, as I have mentioned, because only two are concerned with your chapter, so that's why I have mentioned their names as such. Okay. And in these animals like cockroach and grasshoppers, they are having this special respiratory organ for the respiration process to take place. As we are having our trachea over here in the neck, now that bony ridged structure is here, and it is called trachea. And similarly here also in the insects like cockroaches and grasshoppers, and obviously in the other insects also like mosquitoes, they are having the trachea inside their body, and which helps in the exchange of the gases. And in the trachea they are having these small holes also. Okay, trachea is a network of the tubes which is spread throughout the body of these insects. ठीक है, वो head से लेके पूरे body में spread हुए होते हैं, fine tubes होती है, पतली पतली सी tubes होती है. They are spread throughout the body, and there are the small holes or holes inside inside their tubes. तो tubes के अंदर छोटे छोटे से pores होते हैं, pores को हम क्या कहते हैं, spiracles. ठीक है, ट्रैकिया के अंदर जो ट्रैकिया जो होता है, इट इज अ नेटवर्क ऑफ द थिन ट्यूब्स जो पूरी बॉडी में फैला होता है. ठीक है, तो उसके अंदर जो थिन ट्यूब्स का नेटवर्क है, वहां पे कहीं कहीं होल्स होते हैं. ठीक है, ट्यूब्स के अंदर ही, तो उनको हम क्या कहते हैं, स्पाइरल्स. क्लियर, जस्ट आई एम राइटिंग हियर SPIR स्पाइरल CLES. ठीक है, स्पाइरल्स इनको हम बोलते हैं स्पाइरल्स. दीज आर दी स्मॉल होल्स विच विल बी प्रेजेंट ऑन दी ट्यूब्स ऑफ दी ट्रैकिया. ठीक है, एंड द एक्सचेंज ऑफ द गैसेस, द ऑक्सीजन ऑब्वियसली इट विल एंटर थ्रू दीज पोर्स ओनली, एंड विच विल गेट डिसॉल्व्ड और विच विल गेट डिफ्यूज्ड थ्रू आउट दी अदर बॉडी टिश्यूज. ठीक है, तो इस हेल्प से क्या होगा, स्पाइरल्स की हेल्प से ये सारे पूरे बॉडी में स्प्रेड हो जाएंगे. ओके, नेक्स्ट इज द अर्थवॉर्म. अर्थवॉर्म एज यू नो इट इज दी एम्फीबियन. ठीक है, अर्थवॉर्म सॉरी नो नो अर्थवॉर्म इज नॉट. ठीक है, अर्थवॉर्म जो है, यहाँ पे जो गैसेस एक्सचेंज होते हैं या फिर रेस्पिरेशन होती है, जनरली टेक प्लेस थ्रू देयर मॉइस्ट स्किन. ठीक है, बिकॉज जनरली दे रिमेन इनसाइड दी मॉइस्ट और यू नो विट सॉइल, सो ऑब्वियसली देयर स्किन बिकम मॉइस्ट, एंड थ्रू दैट मॉइस्ट स्किन द प्रोसेस ऑफ रेस्पिरेशन ऑफ एक्सचेंज ऑफ द गैसेस कैन टेक प्लेस देयर. ओके, नेक्स्ट इन फ्रॉग इज एम्फीबियन. एम्फीबियन ठीक है, it is A-M-P-H-I-B-I-A-N. amphibians. amphibians वो होते हैं, amphi का मतलब होता है half. ठीक है, beans तो obviously organisms होते हैं. ठीक है, क्या lifespan होता है जो वो bear करते हैं. amphibians, amphibians half, जिनकी half life जो होती है वो क्या होती है, कुछ और होती है, और half phase of life वो किसी और तरीके का होता है, डिफरेंट स्टाइल होता है दोनों फेजेस का. ठीक है, तो ऐसे जो ऑर्गेनिज्म होते हैं जो एम्फीबियन कैटेगरी में आते हैं, वो क्या करते हैं, उनकी लाइफ हाफ पीरियड उनका वाटर में स्पेंड होता है, एंड हाफ उनका पीरियड ऑन द लैंड होता है. सो ऑब्वियसली दे नीड टू हैव द टू काइंड ऑफ द ऑर्गेनिज्म ऑर्गन्स विच हेल्प देयर बॉडी और हेल्प देम टू लिव और टू सर्वाइव ऑन द बोथ काइंड ऑफ द सरफेस एरियाज एंड ओके लाइक इन द वॉटर एंड ऑन द लैंड. ठीक है, so frog is having friends. frog has to live on the land, then it is having the lungs.
सेंटर बॉडी, ठीक है। जैसे हमारी बॉडी में क्या होते हैं, हम क्या है मैमल्स है, तो हमारी बॉडी में तो लंग्स होते हैं रेस्पिरेशन की के लिए, तो इनमें भी सेम चीज होती है, ठीक है, लंग्स ऑर्गन्स होते हैं। एंड नेक्स्ट वन थिंग अबाउट, जब ये बॉडी में चले जाते हैं ऑब्वियसली तो लंग्स से तो ब्रीथ नहीं कर पाएंगे, एंड एट दैट टाइम एट दैट ड्यूरिंग दैट फेज ऑफ द लाइफ दे नीड टू हैव द अदर ऑर्गन, सो वो क्या है, वो इनके अंदर थ्रू देयर मॉइस्ट स्किन है। अभी एक बॉडी में दो तो हो नहीं सकते ऑर्गन्स, ठीक है, तो ऑर्गन तो एक ही होते हैं, क्लियर। जो इनकी एक्सटर्नल कवरिंग है, दैट केस जब ये पानी में जाते हैं, इनकी जो एक्सटर्नल बॉडी कवरिंग है जिसको हम स्किन बोलते हैं, वो हेल्प करती है, क्लियर, बिकॉज वाटर के कॉन्टेक्ट में आने की वजह से वो जनरली मॉइस्ट रहती है, तो थ्रू दैट मॉइस्ट स्किन वी आर यूज टू रिस्पॉन्ड। नेक्स्ट वन इन द फिश, तो हमारे जैसे हमने देखे कि बहुत सारा फिश होती है हमारे लाइक इन द एक्वेटिक बॉडीज, जो एक्वेटिक होती है वाटर बॉडीज होती है जो भी है ना, तो उनके थ्रू जो फिश में रेस्पिरेशन होती है, इट इज जनरली अकर्स थ्रू द गिल्स। गिल्स क्या होती है, एज आई हैव ड्रॉन अ पिक्चर, वेरी क्यूट पिक्चर ऑफ दिस fish here, and the gills are generally present, it is a respiratory organ which is found to be present in the aquatic animals, ठीक है, generally जो पानी में रहते हैं उनमें होते हैं, basically in the fish में, ठीक है, fish category में जो भी fish आते हैं ना सभी में होते हैं। नेक्स्ट लोकेशन ऑफ द गिल्स कहाँ पे होती है, भी गिल्स की लोकेशन ये ऑन द ईदर साइड ऑफ द हेड, जैसे कि उनका हेड है ना, तो हेड के इधर भी गिल होगा, इधर भी गिल्स होगी, दोनों साइड पे होती है, ठीक है, on the two sides of the head, two or rather either side of the head. And next, जब ये एक साइड में दिखाई है, obviously इसके पीछे वाली साइड पे भी क्या है, एक गिल उधर है, okay? And these are the gills. और gills होते क्या है? These are the, it is just body part होते हैं इनको, एक organ भी बोल सकते हो आप उसको, ठीक है? ये क्या करते हैं, इनका रेस्पिरेशन में हेल्प करते हैं। एंड दिस स्ट्रक्चर इट लुक्स लाइक दिस, जब ये पानी में फ्लोट करते हैं तो इनकी जो गिल्स होती हैं, दे आर हैविंग द लाइंस लाइक दिस, लाइक ये देखिए स्किन की लाइंस होती हैं, ये जो मैंने ड्रॉ करी है, ठीक है, मैं यहाँ पर ड्रॉ करके दिखा रही हूँ, एंड दीज आर द लाइंस, ये स्किन की कवरिंग होती है। वेन दे फ्लोट इन द वॉटर, विद द स्विम इन द वॉटर, व्हाट हैपेंस टू दीज गिल्स, दैट वॉटर हैज टू कम अक्रॉस, वो पानी होता है ना, वो इनके गिल्स के थ्रू अंदर आता है ऐसे करके, ठीक है, तो गिल्स के थ्रू पानी आएगा तो वो गिल्स की स्किन के साथ कॉन्टेक्ट में आ जाता है, तो ये जो गिल्स की स्किन होती है ना, ये इसमें से ऑक्सीजन को एक्सट्रैक्ट कर लेती है, पानी में से ऑक्सीजन को एक्सट्रैक्ट कर लेती है और पूरी बॉडी में फिर फर्दर उसको अंदर ट्रांसपोर्ट कर लेती है। और बाकी जो मटीरियल्स होते हैं ना, यही स्किन क्या करती है उसको, सपोज पानी है तो पानी इनके ऐसे आके गिल्स के ऊपर लगे, गिल्स के सरफेस के ऊपर, तो उसमें ऑब्वियसली बाकी इम्प्योरिटीज भी होगी जो पानी में डिसॉल्व है ऑलरेडी, लाइक डस्ट पार्टिकल्स और अदर काइंड ऑफ थिंग्स है ना, तो वो चीज़ों को ये उनकी एंट्री भी प्रिवेंट करता है, इट हैज टू चेक, तो ये चेक रखता है कि बॉडी में कोई एक्सटर्नल फॉरेन पार्टिकल ना आ जाए जो बॉडी के लिए हार्मफुल, लाइक डस्ट पार्टिकल्स और एनी सॉलिड मटीरियल या सॉलिड पीस ऑफ एनीथिंग, ठीक है, विच माइट बी डिप्ड इनटू द वाटर, ठीक है, तो वो इनको प्रिवेंट करते हैं गिल्स, ठीक है। तो नेक्स्ट वन दे नीड टू एब्सॉर्ब, तो यहाँ पे क्या होता है, एक ऑक्सीजन का एक्सट्रैक्शन भी करनी होती है, दो चीजें करते हैं, क्लियर, एक तो फॉरन पार्टिकल्स की एंट्री को प्रिवेंट करना होता है ताकि कोई भी फॉरन मटीरियल बॉडी में इनकी एंटर ना कर जाए। नेक्स्ट वन दे नीड टू डू द एक्सचेंज और एक्सट्रैक्शन ऑफ द गैसेस, ठीक है, एक्सचेंज ही होगा सॉरी, एक्सट्रैक्शन ऑफ द ऑक्सीजन फ्रॉम द वॉटर। अभी वॉटर का सिंबल आपको पता है H2O होता है, इसमें दो मॉलिक्यूल्स हाइड्रोजन के होते हैं, हम जाके लिखते हैं ना H2O ये वाला, तो इनको ये हाइड्रोजन में से ही ऑक्सीजन पार्ट निकालना होता है, ठीक है, ये यहाँ पे एक्सट्रैक्ट हो जाता है, सो दैट इट कैन फर्दर, तो वो ऑक्सीजन रिच जो मॉलिक्यूल होते हैं वो आगे शिफ्ट हो जाता है बॉडी में, ठीक है, पूरी बॉडी में ट्रांसफर कर देते हैं। ओके, नेक्स्ट एक बात और ध्यान रखनी है, ये तो इनको बोलते हैं पूरी स्ट्रक्चर को गिल बोलते हैं, ठीक है, तो ये जो हमारी है इसके ऊपर ना एक कवर लगा होता है जिसको हम अपरक्यूलम बोलते हैं, यहाँ पे ऐसे करके फ्लैप लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं, जैसे ये एक फ्लैप है, इसके ऊपर ये दूसरा थोड़ा सा बैकवर्ड होगा और तीसरा इसके ऐसे पीछे, ऐसे ऐसे करके 1 2 3 4 5 ऐसे फ्लैप होते हैं जो गिल को पूरी को कवर करते हैं, ठीक है, ये वाली स्ट्रक्चर को कवर करते हैं, क्लियर, बिकॉज जल्दी ये ऊपर नहीं होती, ठीक है, जब ये पानी में स्विम करते हैं ना तब ये टाइम टू टाइम ऊपर रहती है, ठीक है, ऐसे करके मतलब ऐसे लेयर्स होती है ना, इसमें से पानी गया अंदर, इसके बीच में वो लगी हुई है ऐसे ऐसे वाली लाइन्स जो मेरे बीच में ड्रॉ करी है, अभी ये है दो चीजें, ठीक है, तो इसमें से पानी अंदर जाएगा, क्लियर, तो ये ऊपर से कवर होगी, क्लियर, तो इसको हम बोलते हैं अपर क्यूब।
वो पूरी स्ट्रक्चर को जो कवर करता है ना उसको हम अपर किलो बोलेंगे। और ये जो एक बीच में लाइन है, जैसे ये मैंने बोला कि यहाँ पे ऐसे ऐसे लाइन है जो मैंने ये ड्रॉ कर ली, ये वाली लाइन है, तो इनके बीच में जो स्पेस है वो हम दिल स्लिट्स बोलते हैं। दिल स्लिट्स, स्लिट को आपको पता ही है कोई भी खाली जगह होती है जो ऐसे होल सा होता है छोटा सा, पहले दीवार में इतना सा होल हो उसको हम होल स्लिट बोल देते हैं। स्लिट मीन्स मतलब ओपनिंग होगी एक तरह की, क्लियर? तो ये चीज होगी, ठीक है? तो यहाँ पे क्या होगा ये, और पूरे को कवर कौन करेगा? गिल, गिल कवर होता है, जिस गिल कवर को इसको कवर करने के लिए जो गिल कवर है उसको हम बोलते हैं अपर ट्यूमर। ओ पी टी आर सी यू एल यू एन अपर, ठीक है, ट्यूमर, ओ पी टी आर अपर सी यू एल यू एन, इसी है ना, जिस जिसको याद रहा कर लेना, अदरवाइज यू कैन लीव इट बिकॉज ये आपके बुक में तो मेंशन नहीं है, एंड फॉर द जस्ट सेक ऑफ योर नॉलेज आई हैव आई एम गोइंग टू टेल यू, ठीक है, आई हैव टोल्ड यू, एंड इट इज जस्ट अपर ट्यूलम एंड देन गिल्स हो गया, गिल्स स्लिट्स हो गया, क्लियर टू क्लियर? तो जैसे ही ऑक्सीजन का एक्सट्रैक्शन जो होगा इट इज टोटली रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड बॉडी एंड सोलली रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ दीज गिल्स, ठीक है, एंड गिल्स। नेक्स्ट वी आर टॉकिंग अबाउट, we are going to talk about this respiration in other animals. Let me focus it. Now, respiration in the plants. And in the plants, the respiration process, generally, obviously, the plants also need to take the oxygen and they also respire. And they just causes the breakdown of the glucose. जो भी photosynthesis के during उनके body में जो उनके parts में जो भी green parts होते हैं, वो photosynthesis perform करेंगे, it is clear to all of you because they will be containing the chlorophyll, ठीक है? तो वो क्या करेंगे, वहां पे फूड बन जाता है ना, दैट फूड विल बी ग्लूकोज, एंड ग्लूकोज जब ऑक्सीजन के कॉन्टेक्ट में आता है ना, दे नीड टू हैव द ऑक्सीजन सो दैट दे कैन कॉज द ब्रेक डाउन ऑफ दिस बिग मॉलिक्यूल, जो भी फूड मॉलिक्यूल होता है बिग मॉलिक्यूल जिसको हम ग्लूकोज बोलते हैं, कोई भी ऐसा चीज कर लेंगे ये फूड पार्टिकल, ठीक है, तो उसको तोड़ने के लिए उसको क्या चाहिए, ऑक्सीजन। जब ये ऑक्सीजन के साथ कंबाइन हो जाएगा तभी ये स्मॉल स्मॉल पार्टिकल्स में टूट जाएगा, छोटे छोटे पार्टिकल्स में, स्मॉल पार्टिकल्स में, ठीक है, ऐसे ऐसे करके ब्रेक डाउन हो जाएगा, सो दैट इज सिंपल फॉर्म हो जाएगा। ये कम्प्लेक्स स्ट्रक्चर है, कम्प्लेक्स फॉर्म है, और जब ये ब्रेक डाउन हो जाएगा इट हैज टू कन्वर्ट टू द सिंपल फॉर्म, ओके, एंड दिस ग्लूकोज ऑक्सीजन की हेल्प से, ये ऑक्सीजन लेते कहाँ है, इसकी ऑक्सीजन ऑब्वियसली जैसे हम लोग हैं, हम भी तो ऑक्सीजन एयर से लेते हैं, तो प्लांट्स भी सिमिलरली एयर से ऑक्सीजन ले लेते हैं, सो दैट दे कैन परफॉर्म द प्रोसेस ऑफ रेस्पिरेशन। ध्यान रखना रेस्पिरेशन प्लांट्स में भी होती है, एनिमल्स में भी, clear, don't keep it misconception ki usse carbon dioxide use karte hain, they also make the use of the oxygen, so for in the process of the respiration, okay, so respiration mein wahi hoti hai respiration jisme oxygen aage jaake food ko break down karti hai, humne kal bhi padha tha last lecture mein, theek hai, to glucose jo thi wo hamare oxygen ke action se kya ho jayegi, break down ho jayegi, jiski wajah se it has to give rise to its constituent particles, तो इसके कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स कौन से हैं, तो कार्बन डाइऑक्साइड है, नेक्स्ट वन इज द वाटर, तो दोनों मॉलिक्यूल्स में टूट जाए, ठीक है, तो कार्बन डाइऑक्साइड में दूसरा वाटर में, इन एडिशन टू दीस टू मॉलिक्यूल्स और टू मटेरियल्स दे हैव टू गिव राइज टू सम अमाउंट ऑफ द एनर्जी, सो अभी कोई भी फूड मटेरियल ब्रेक डाउन होगा ऑब्वियसली एनर्जी तो वो रिलीज करेगा ही, ठीक है, क्योंकि जो फूड में थोड़ा एनर्जी होती है वो एज अ लाइक एनर्जी के फॉर्म में ही निकलेगी, ठीक है, तो जो लीव्स होते हैं बाकी अदर पार्ट्स क्या करते हैं वो रेस्पिरेशन कैसे करते हैं, तो जैसे लीव्स हैं, लीव्स में टाइनी पोर्स होते हैं, ठीक है, स्मॉल स्मॉल पोर्स होते हैं उनके, लाइक जो पीछे बैक सरफेस पे होते हैं, लीव का जो डाउन सरफेस होता है ना पीछे वाली साइड पे पोर्स लगे होते हैं, ठीक है, उनको हम क्या कहते हैं स्टोमेटा, एंड दे कंटेन दे आर द टाइनी स्टोमेटा आर द ओपनिंग्स एंड दीज आर द स्ट्रक्चर्स लाइक दिस, ये आप फोटो क्रॉस करते हैं, ठीक है, एंड दे आर गाइडेड गार्डन बाय द these are guard cells, ठीक है, this is the stomata, this opening and these are the vein shape, kidney shape, ठीक है, veins भी तो हमारे kidney shape की होते हैं, तो इसीलिए इनको vein shape भी बोलते हैं ना, kidney shape की cells भी बोलते हैं, और इनका name वैसे है guard cell, because they have to guard this opening ना, इसको guard करते हैं एक तरह से, तो इसी वजह से इनका नाम guard cell है, ठीक है, नेक्स्ट रूट्स है, रूट्स में क्या होता है, रूट्स आर इन डायरेक्ट कॉन्टेक्ट विद दिस सॉइल, ठीक है, सॉइल के कॉन्टेक्ट में, अभी जो भी कोई रूट होती है जस्ट माना अब हम लाइक ये कोई रूट ऐसे बन चुका है, ये यहाँ पे सॉइल के कॉन्टेक्ट में होती है, क्लियर, तो रूट्स के ऊपर ऐसे ऐसे क्या देते हैं, तो ये जो एक मैं रूट बना रही हूँ एक और ये उनके टियर्स, इनको हम बोलते हैं रूट, ठीक है, तो ये
जब ये हवा के सॉरी सॉइल के कॉन्टेक्ट में आते हैं तो मिट्टी में क्या होता है, ये ऑक्सीजन जो होती है उधर से हवा में से निकल के कुछ हवा का एक्सचेंज सॉइल में भी तो होता है। सॉइल जहाँ से भी लूज होती है तो ऑब्वियसली वहाँ से एयर कैन क्रॉस है ना, तो वो जो एयर पास कर रही है लूज सॉइल पार्टिकल से तो वो इसकी कॉन्टेक्ट में आ जाती है और इनके एयर सॉरी जो रूम एयर्स होते हैं उसको ट्रैप करने में हेल्प करते हैं रूम एयर्स के अंदर, वो ऐसे करके एंटर हो जाते हैं। क्लियर? जिनका बाहर वाला पार्ट भी जो स्टेम का होता है वो हार्ड हो चुका है, उनमें क्या होता है लेंटी सेल्स होते हैं फॉर द एक्सचेंज ऑफ द गैसेस। लेंटी सेल्स, लेंटी मींस वो लूज टाइप ऑफ सेल्स होते हैं, जैसे कि मैंने ड्रॉ करके दिखाया, सेम पिक्चर इज ड्रॉन इन योर बुक आल्सो और ड्रॉन फ्रॉम दैट बुक। नेक्स्ट ये हमारा लेंटी कोई भी बॉडी सेल दिखाया गया ये उसका बाहर वाला पोर्शन है जिसको हम बाल बोलते हैं, जो हार्ड वाला, कई बार जिसको हम ऐसे छील भी लेते हैं हाथ से पकड़ के ऐसे निकालेंगे तो वो निकल जाएगा, तो वो यही वाली पोर्शन होती है। ठीक है, छोटे होते हम लोग ऐसे कर देते थे, रिंग से उसे निकाल देते थे। ठीक है, जो बाल को रिमूव कर देते तब तो पता भी नहीं होता था कि ये बाल है। ठीक है, एंड नेक्स्ट तो ये बाल को जब होते हैं ये लूज सेल्स होते हैं ना, जहाँ से इधर इन्हीं लूज सेल्स से ये गैसेस का एक्सचेंज हो जाता है। ठीक है, एयर इन्हीं के थ्रू अंदर चले जाते हैं इसके। क्लियर? और ये जो इनके बीच में इंटरसेलुलर स्पेस होती है ना वही, या फिर ये लूज सेल्स में ऑब्वियसली स्पेस रह जाती है, लूज है सेल्स ना ओल्ड हो चुकी हैं पूरी मतलब प्लांट बॉडी को ऐसे तो कवर करेंगे नहीं वो पूरे स्टेम को, तो कहीं कहीं से वो ब्रेक डाउन हो जाते हैं, तो कुछ कुछ सेल्स टूटे जाते हैं, टूटने की वजह से उनके बीच में एक स्पेस क्रिएट हो जाती है जिनको हम इंटर सेलुलर स्पेस बोलते हैं। इंटर सेलुलर, इंटर मीन्स टू सेल्स के बीच में। ठीक है, इंटर सेलुलर, इंटर मीन्स इन बिटवीन ऑफ सेल्स। ठीक है, सेलुलर मीन्स एज इट इज कंसर्न्ड विद सेल्स, इंटर सेलुलर स्पेस। ठीक है, तो पूरी के थ्रू ही एयर जो है मूव्स सेल्स के बीच में से गुजर जाती है और इसको पूरे बारक को रिस्पायर करने में हेल्प करती है। क्लियर? एंड विद दिस एक्सप्लेनेशन योर दिस चैप्टर इज ओवर, होप यू अंडरस्टैंड इट वेल। Okay, keep it revised. Thank you.